हाय गाइस, आज मेरे पास है मीठी छाछ, लस्सी, पूड़ी, चावल, आलू टमाटर सब्जी और ये मिर्च का अचार। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। चलो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। बताओ
The all-new Food Kids app brings you over 200 plus tunes to watch. Sorry guys. सब्जी में बहुत मिर्ची है।
सब ख़त्म हो गया। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। आई एम डन। और आप कोई भी सवाल मेरे से कमेंट में पूछ सकते हैं। अब अगली वीडियो के साथ मिलेंगे। बाय बाय। बाय गाइस, अगली वीडियो के साथ मिलेंगे।